રાજકોટમાં નેતા અસુદ્દીન ઓવેસીના નિવેદન મામલે ભાજપ સંગઠન મહામંત્રી રત્નાકરજીએ મોટું નિવેદન આપ્યું છે જેમાં રત્નાકરજીએ આપેલા નિવેદન અનુસાર રામ મંદિર એ કોઈ રાજકીય મુદ્દો નથી દરેક ભારતીય આસ્થાનું કેન્દ્ર રહ્યું છે રામ સત્ય અને મર્યાદા સાથે ચાલનારા છે તેમજ રામ એ સંઘર્ષની કહાની નથી એને માનવા વાળું દરેક નાગરિક મર્યાદા સાથે જીવે છે અને આ વિચારો તેના વ્યક્તિગત હોય શકે છે અયોધ્યા ભગવાન રામ રામ મંદિર મન કી શ્રદ્ધા वर्षों से प्रतीक्षा करी है बहुत इसके साथ त्याग जो खड़ा किया है समाज ने उस प्रतीक्षा को उनके घर में उनके अपने रामलला अपने घर में विराजमान होने वाले हैं अपने खुद के घर में आने वाले हैं एक लंबी तपस्या के बाद जो टेंट में से मुक्त होकर जिस मंदिर में स्थापित होने वाले हैं इसकी सूचना लेकर इसकी जानकारी लेकर पार्टी का हर कार्यकर्ता पूरा एक आ, सभी के घर घर जाना सबको बताना सबके अयोध्या जाने का निमंत्रण देना यह भी इसके पीछे का उद्देश्य है एक अच्छी तैयारी हमारे भारतीय जनता पार्टी राजकोट के इन कार्यकर्ताओं ने करी है तो सभी वार्डो में भी जाएंगे सभी के घर घर तक जाएंगे और इस संदेश को पहुंचाएंगे कि अयोध्या में अपने घर में भगवान राम लला विराजमान होने जा रहे हैं यह जानकारी भी उनके तक पहुंचाएंगे देश में यह परिस्थिति जब से यह बात शुरू हुई है देश की अपनी आस्था का विषय है राम कभी भी राजनीति के मुद्दे नहीं थे राम हमेशा आस्था के विषय है अब आस्था जिनकी जहाँ है और जहाँ जो काम कर रहा है उसकी अपनी सोच हो सकती है इसलिए ये राम कभी भी संघर्ष की कहानी राम हमेशा सत्य और मर्यादा के साथ जीने वाले हैं और उसको मानने वाला भारत का हर नागरिक मर्यादा के साथ जीता है इसलिए अपनी सोच का विषय हो सकता है उनकी अपनी समझ की बातें हो सकती हैं